हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अंकित आर्या और आइए आज हम आपको दिखाते हैं मोबाइल में क्या क्या टूल का प्रयोग किया जाता है और उनके क्या प्राइस होते हैं। सबसे पहला आता है सेपरेटर मशीन। ये आपको 2300 से लेकर 8500 तक की मिलती है। उसके बाद आता है आपका सेपरेटर मशीन। अगर आप देख सकते हो ऊपर से हमारी मदद कर आपको ये होल्डर चाहिए होल्डर होता है जो टू डिस्प्ले के लिए। अगर हम ग्लास डिजिटलाइजर चेंजिंग कर रहे हैं आउटर तो आपको ग्लास होल्डर लेंस चाहिए ये होता सब है। लेंस तो होते ये हैं। होल्डर ये 150 मॉडल रुपये के हिसाब से आता है। 120 जैसे अगर रुपये आप करीब आता आईफोन है। के ले रहे हैं या सैमसंग, एक ऑप्शन है में मदद होती है सोल्डर या आप उसके बाद एकदम में आता इजीली है आप ग्लू ग्लू रिमूवर निकाल सकते वायर, हैं। तो जिसे ये हम अगर जम्पर आप वायर वायर बोल लेने देते आ रहे हैं। हैं तो ये ये जम्पर क्वांटिटी के वायर ऊपर होता 50 है। रुपये तक का जैसे आ आपको जाता है। 50 ये रुपीज मोबाइल में स्टार्टिंग जम्पर में करने के आपको लिए मिल काम जाएगा। आता है। अब जितने जो इसके बाद डिस्प्ले में पे आता है ग्लू लगे ग्लू होते हैं रिमूवर उसे अपने ब्लेड। निकालने में मदद आपने होती देखा है। होगा जब हम एलसीडी स्क्रीन हटाते हैं मोबाइल से, उस पर कुछ सब कोई ग्लू आता है, तो इसके द्वारा हीट कर कर हम उस ग्लू को हटा सकते हैं। ये भी हमारा 150 से लेकर 220 के करीब रेंज में आता है। ग्लू अच्छा है कौन सा उसके नहीं। बाद तो आता है ग्लू जो हमारा ग्लू। ये जो ग्लू होता है, ये जो हमारी आईसी होती हैं, चिप्स होती हैं, इन्हें चिपकाने के काम आता है एसएमडी के द्वारा। है मार्केट ये में भी बहुत हमारा सारे 120 से बहुत लेकर सारे 300 टाइप के रुपये तक ग्लू का मिलते आता हैं। है। तो 50 रुपीज में आपको उसके बाद आते हैं ईएसडी ब्रशेज। ये जो ब्रशेज होते हैं, ये जो हमारे इसमें मदरबोर्ड में धूल्स होती हैं, धूल पार्टिकल, डस्ट पार्टिकल्स होते हैं, इन्हें हटाने के काम आता है। ये भी इसकी पूरी किट 200 रुपये या 50 रुपये के करीब आती है। ये आपको इजीली गफ्फार मार्केट से मिल जाएगी। जो गफ्फार मार्केट है ये हमारी दिल्ली में है। मिल जाना चाहिए। तो आगे हम देखते हैं 800 लेके 4000 उसके के बाद बीच में आता है अल्ट्रासोनिक क्लीनर। ये भी हमारा 850 से लेकर 4000 तक की रेंज में आता है। में मिल जाना चाहिए। लोग हैं बहुत सारे वहाँ पे फिर ऐसे। आता है एल्मा। ये जो होता है, ये एक लिक्विड होता है जो मोबाइल की रिपेयरिंग में काम आता है। ये 30 रुपये की इसकी सीसी आ जाती है। डिस्ट्रीब्यूटर जो है अच्छी क्वालिटी का मिल जाएगा। तो फिर आता है मीडियम हमारा हेयर ड्रायर। जो हेयर ड्रायर होता है, ये सुखाने के लिए काम आता है। ये 350 से लेके 2500 तक की रेंज में आता है। रेंज का लैंप, मैग्नीफाइंग लैंप आता उसके है। बाद में आता है मैग्नीफाई लैंप। इसके द्वारा जो हमारे छोटे छोटे रेजिस्टेंस जिन्हें डायोड टाइप होते हैं, उन्हें जूम कर कर देखने के उसमें प्रयोग आता है। ये भी हमारा 200 से लेके 450 की रेंज में आ जाता है। ट्यूबलाइट लगा हुआ रहता है। तो ये आपको पूरा उसके सेट। बाद में आते हैं हमारे ब्लेड कटर। ये हमारे काटने के काम में आता है। ये भी हमारा इसका पूरा सेट 50 रुपये तक का आ जाता है। 50 रुपए में मिल जाता है। बट एक मैंने फिर आता है हमारा वैक्यूम ओपनर। जो हमारे एप्पल के मोबाइल होते हैं, वो इसी के द्वारा खोले जाते हैं। इसमें कुछ गैस के द्वारा जो पीछे का उसका ढक्कन होता है वो खोल दिया जाता है। ये अमाउंट भी पकड़ा है हमारा 100 100 रुपये रुपीज के में, करीब आ क्योंकि जाता है। मैं उसके बाद बैटरी में आता है बैटरी बूस्टर झटका मशीन। ये 120 रुपये करीब आता है। ये बैटरी को बेस्ट करने में काम आता है। बूस्टर जिसे हम झटका मशीन नहीं रहता, 120 रुपीज मार्केट में मिलते हैं। ये बीजे कौन से ऐसे रिबॉल करने उसके वाला बाद में आता है बीजीए प्लेट। ये हमारी जो चिप होती हैं उसकी रिबोलिंग करने के लिए आती, इससे रिबोलिंग होती है। ये 50 रुपये से लेकर 100 रुपये तक की आ जाती है एक। है। तो ये के लिए सोल्डरिंग पेस्ट चाहिए होता उसके है। बाद में आता है बीजीए सोल्डरिंग पेस्ट। जो हमारी आईसी की बॉल्स होती हैं, उन्हें सोल्डरिंग करने के लिए इस सोल्डरिंग पेस्ट का प्रयोग किया जाता है, जिससे कि बॉलों को नुकसान ना हो। ये भी हमारा 100 ग्राम 160 रुपये करीब आ जाता है। बीजीए सोल्डरिंग पेस्ट बोलते हैं। आईसी रिबॉलिंग करते हैं तो उस टाइम पे काम आता है कि कमेंट में जरूर डालें। तो बस। तो दोस्तों, आपको हमारी वीडियो कैसी लगी इसके लिए कमेंट दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए। हमारे चैनल का नाम है हाउ टू आर्या। थैंक यू फॉर वॉचिंग।